नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं महेंद्र आड़, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर कार्मिक विभाग, शासन सचिवालय जयपुर। स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हमने एलडीसी टाइपिंग टेस्ट के बारे में बात की थी। इसी क्रम आज हम हिंदी टाइपिंग कॉमनवेल्थ प्रमुख शॉर्टकट कीज है उनको उदाहरण सहित समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना समय गंवाए हुए। स्टूडेंट्स, अगर आपके एग्जाम में कोई वर्ड आ गया 5, तो इसको सिंपल 5 नहीं लिखना है। ये चंद्र बिंदु है, इसको अपने को शॉर्टकट कीज से लिखना है एल्ट 0161। इस कीज से लिखोगे तभी आपको पूरे में से पूरे इस शब्द के मार्क्स मिलेंगे, अदरवाइज आपको 0 मार्क्स मिलेगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। अगर कहीं चंद्र बिंदु वाले शब्द आ जाते हैं तो उसको आपको शॉर्टकट की से ही लिखना है। अगर मान लो नहीं आ जाए तो आपकी किस्मत है, अगर लेकिन लिखना आपको शॉर्टकट की से तभी आपको उस शब्द के मार्क्स मिलेंगे। जैसे आंख हो गया, चांद हो गया, पाँव हो गया, मूंग हो गया, ये जो चंद्र बिंदु वाला है वो एल्ट 0161। इसी प्रकार जैसे कृति हो गया, जो नीचे वाला रह है, क्या इससे आपका ये वाला शॉर्टकट की है एल्ट 0209। ये आप दबाओगे तो डायरेक्ट क्री आ जाएगा। इसी प्रकार ये क्रम है, इसमें भी आपको ऐसे करना है एल्ट 0216। जैसे महत्व में आधा तय ये वाला, तो ये आपको शॉर्टकट की से ही बनाना है एग्जाम में 0217। इसी प्रकार ट्रक वाला जो नीचे का रह आता है, वो ट्रक हो गया, ट्रैक्टर हो गया, ट्रस्ट हो गया, ट्रेन, ट्रॉफी, इन सब में वो आपको बनाना है एल्ट 0170। इससे ये अपना आप बन जाएगा। जैसे रफ्तार हो गया, मुफ्त हो गया, शिफ्ट हो गया, लिफ्ट हो गया, उनमें जो आधा फे आता है, आधा फे कैसे बनाएंगे एल्ट 0182। इन शॉर्टकट कीज का आपको एग्जाम में यूज करना है। ये छोटा ब्रैकेट शुरू है, ब्रैकेट जैसे बनाते हैं तो ये छोटे वाला है, इसका शॉर्टकट की हो जाएगा आपका एल्ट 0188। इसी प्रकार ब्रैकेट बंद वाला जैसे ये है, ब्रैकेट बंद करें कैसे करेंगे एल्ट 0189। जैसे ऊपर में ये बड़ा ऊ कैसे लिखेंगे, बड़ा ऊ लिखेंगे अपने एल्ट 0197। अब दोस्तों इसको अपने को याद कैसे करना है, इन दोनों को एक साथ याद रखना है, 209 और 216। 209 क्रिया होता है, 216 क्रय होता है। इसी प्रकार अपने को याद रखना है, छोटा ब्रैकेट शुरू कहाँ से होता है 188 से और बंद होता है 0189 से। एल्ट सब में कॉमन आएगा, आपको नंबर ये याद रखना है 0161, 0209, 0216, 0217, 0170, 0182, 0188, 0189, 0197। ये चीजें याद रखनी, एल्ट सब में कॉमन आएगा। इस प्रकार बात करें जो चिन्ह है के अंदर न होता है के अंदर न होगा, जैसे चिन्ह ये एक्चुअली होता है ची आधा है और न, शुद्ध रूप ये होता है। इसको अपन जो है के अंदर न इसको लिखेंगे एल्ट 0224। जो बाह्य है के अंदर ये है, उसको अपन कैसे लिखेंगे, है के अंदर ये को लिखेंगे एल्ट 0225। आप ये की दबाओगे तो अपना आप ये है के अंदर ये वर्ड अपना आप टाइप हो जाएगा। इसी प्रकार हृदय में है के अंदर री दबाना है, तो आप जैसे ही वर्ड में टाइप करोगे एल्ट 0226 तो अपना आप ये री टाइप हो जाएगा। इसी प्रकार जो ब्रह्म है, ब्राह्मण है, तो है के अंदर जो मैं आएगा वो आपको कैसे लिखना है एल्ट 0227। तो ये एल्ट 0227 की प्रेस करते ही है के अंदर मैं बन जाएगा। इसी प्रकार जो भक्ति है या व्यक्ति है, जो इस टाइप के तय आते हैं, जो इस टाइप के, इस तय को बनाने के लिए आपको शॉर्टकट की काम में लेनी है एल्ट 0228। इसी प्रकार जो अन दो नए आते हैं, इस प्रकार के जो नए हैं उनको लेना है काम में एल्ट 0233। जैसे इन्वर्टेड को हम हिंदी में शुरू करते हैं, उसका है शॉर्टकट की एल्ट 0222। इन्वर्टेड को हम बंद कैसे करेंगे एल्ट 0223। अब दोस्तों याद कैसे रखना है, देखो दो तो इंपॉर्टेंट ये 22 23। इसी प्रकार आपको याद रखना है 24 25 26 27 28, यहाँ तक याद है 24 25 26 27। 24 में क्या आता है के अंदर ने, 25 में है के अंदर ये, 26 के अंदर है के अंदर री, और 27 के अंदर है के अंदर म, और ये दो अलग से याद कर लो, तो टफ नहीं है। आपको एग्जाम्पल में
इसी शॉर्टकट की का यूज करके, सॉरी एग्जाम में इसी शॉर्टकट कीज का यूज करके लिखना है, तभी फुल मार्क्स मिलेंगे आपको, अदरवाइज आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। इस बात का विशेष कर ध्यान रखना है आपको। स्टूडेंट्स, आज हमने कम से कम 10-15 शॉर्टकट कीज की चर्चा की। 10-15 शॉर्टकट कीज और है जो मैंने पीडीएफ बना के आपके टेलीग्राम पर डाल दी है, आप वहां देख सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। स्टूडेंट्स, एग्जाम में हिंदी टाइपिंग आपको इन शॉर्टकट कीज का प्रयोग करना है, तभी आपका शब्द सही माना जाएगा। मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो हम बात करेंगे एफिशिएंसी टेस्ट। इसके हम आपको प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे, एमएस वर्ड का और एक्सेल, ये प्रैक्टिकल करेंगे। नेक्स्ट एक सीरीज स्टार्ट करेंगे, उस पर अपने बेसिक से लेके एडवांस तक के सारे सीखेंगे। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद।